इस कंप्यूटर में जो हम प्रोसेसर यूज़ कर रहे हैं उस प्रोसेसर में भी ग्राफिक्स इंटेल का मिलता है, साथ में ही हम एक अलग से ग्राफिक्स कार्ड लगा रहे हैं, तो ग्राफिक्स बहुत बढ़िया होने वाला है। मैंने इस कंप्यूटर को SSD के साथ बिल्ड किया है ताकि अच्छा स्पीड और परफॉर्मेंस मिल सके। आज हम एक ऐसा पीसी बिल्ड करने वाले हैं जिसमें आप बजट प्राइस में वीडियो एडिटिंग, गेमिंग, एनिमेशन, ग्राफिक्स डिजाइनिंग, वीडियोग्राफी या कोडिंग का काम करना चाहते हैं तो ये एक बजट प्राइस में बहुत ही बढ़िया सिस्टम बिल्ड होने वाला है, जिसमें आप अगर वीडियो एडिटिंग के लिए एडियूज यूज करना चाहते हैं, फिल्मोरा यूज करना चाहते हैं, गेमिंग में अगर आप GTA 5 खेलना चाहते हैं, PUBG खेलना चाहते हैं, फ्री फायर खेलना चाहते हैं, तो ये सभी गेम इस कंप्यूटर में बहुत ही स्मूथली रन करने वाला है, बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस मिलने वाला है। साथ ही अगर आप ऑडियो एडिट करना चाहते हैं, FL स्टूडियो चलाना चाहते हैं तो उसके लिए भी कंप्यूटर बहुत बढ़िया है। अगर आप ग्राफिक डिजाइनिंग का काम करना चाहते हैं, फोटोशॉप, इलास्ट्रेटर, कॉरल ड्रॉ वगैरह यूज करना चाहते हैं तो उसके लिए ये कंप्यूटर बहुत बढ़िया रहेगा। साथ ही अगर आप इस कंप्यूटर में कोडिंग का भी काम करना चाहते हैं तो ये बजट प्राइस में बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस आपको मिलने वाला है। तो चलिए हम देखते हैं इस कंप्यूटर में कौन कौन से कंपोनेंट्स लगे हुए हैं, सभी के क्या प्राइस है, क्या डिटेल्स है, हम इस वीडियो में डिटेल में जानेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। कंप्यूटर में जो मेन पार्ट होता है वो होता है कंप्यूटर का प्रोसेसर, और इस कंप्यूटर में हम जो प्रोसेसर यूज करने वाले हैं वो इंटेल ब्रांड की तरफ से आने वाला है, इंटेल कोर i5। इस कंप्यूटर में हम इंटेल कोर i5 का 4th जनरेशन का प्रोसेसर यूज करने वाले हैं, जिसका मॉडल है 4590S। इसका क्लॉक स्पीड है 3.0 गीगाहर्ट्ज, जिसे आप बूस्ट करके 3.7 गीगाहर्ट्ज तक ले जा सकते हैं। इसमें 4 कोर और 4 थ्रेड मिलते हैं, जिससे आपके कंप्यूटर में काफी अच्छा परफॉर्मेंस होने वाला है। अगर आप वीडियो एडिटिंग करेंगे या गेमिंग करेंगे तो उसके लिए ये प्रोसेसर बहुत बढ़िया होने वाला है। इस प्रोसेसर में इनबिल्ट ग्राफिक्स भी आता है, हालांकि हम लोग ग्राफिक्स कार्ड अलग से लगा रहे हैं, फिर भी इस प्रोसेसर में इनबिल्ट ग्राफिक्स आपको मिल जाता है। इस प्रोसेसर का प्राइस अराउंड 3960 रुपए के आसपास आपको पड़ेगा। इस कंप्यूटर में जो मदरबोर्ड हम यूज करने वाले हैं वो है जेब्रॉनिक्स ब्रांड का H81 मदरबोर्ड, जिसका सॉकेट 1150 है। इस मदरबोर्ड में आप मैक्सिमम इंटेल कोर i7 तक प्रोसेसर लगा सकते हैं 4th जनरेशन का। इस मदरबोर्ड में आपको 2 रैम स्लॉट मिलता है, जिसमें आप मैक्सिमम 16 GB तक का रैम लगा सकते हैं। इस मदरबोर्ड में डिस्प्ले आउटपुट आपको 2 मिल जाएंगे, एक VGA और एक HDMI का, और इस मदरबोर्ड की वारंटी 2 साल की होती है। इस मदरबोर्ड का प्राइस अराउंड 3890 रुपए के आसपास आएगा। इसके बाद हम प्रोसेसर को कूल करने के लिए CPU कूलिंग फैन यूज करने वाला है, जो कि जेब्रॉनिक्स ब्रांड का है। ये भी बहुत बढ़िया फैन है, इसका प्राइस अराउंड 260 रुपए के आसपास पड़ेगा। इसके बाद हम इस कंप्यूटर में 8 GB का DDR3 रैम यूज करने वाले हैं, जिसका फ्रीक्वेंसी 1600 मेगाहर्ट्ज का है। ये डाइची ब्रांड का है, जिसकी 5 साल की वारंटी है, और ये अराउंड 1980 रुपए के आसपास मार्केट में मिल जाएगा। इसके बाद हम इस कंप्यूटर में 256 GB का SSD यूज कर रहे हैं, जिससे स्पीड आपके कंप्यूटर को बहुत ही बढ़िया मिलने वाला है। ये कंसिस्टेंट ब्रांड का है, जिसकी 5 साल की वारंटी है, और इस SSD का प्राइस अराउंड 1950 रुपए के आसपास आएगा। इसके बाद जो मेन पार्ट हम इस CPU में यूज करने वाले हैं वो है ग्राफिक्स कार्ड। इस ग्राफिक्स कार्ड का मॉडल है 710। ये Asus ब्रांड का है, आप कोई भी ब्रांड का ग्राफिक्स कार्ड यूज कर सकते हैं, सभी ग्राफिक्स बढ़िया है। 2 GB का ये ग्राफिक्स कार्ड है DDR3, जिसका परफॉर्मेंस बहुत बढ़िया होता है। इसमें 3 डिस्प्ले आउटपुट मिलते हैं, जिसमें आप मैक्सिमम 3 मॉनिटर कनेक्ट कर सकते हैं। तो ये Asus ब्रांड का है। Gigabyte, MSI, जेब्रॉनिक्स, बहुत सारे ब्रांड के ग्राफिक्स आते हैं, आप कोई भी ब्रांड ले सकते हैं, और ये ग्राफिक्स कार्ड अराउंड 3850 रुपए के आसपास आपको मिलेगा। इसके बाद जो इस कंप्यूटर में पावर सप्लाई यूज होने वाला है वो है 800 वाट का, जो कि फ्रंटेक ब्रांड की तरफ से आने वाला SMPS है। ये अराउंड 1 ईयर की वारंटी के साथ आता है, और इसका प्राइस 950 रुपए के आसपास पड़ेगा। इस कंप्यूटर में जो कैबिनेट यूज हो रहा है वो है जेब्रॉनिक्स की तरफ से आने वाला ZEPZEAL कैबिनेट है, जिसमें 4 RGB कूलिंग फैन दिए हुए हैं। साथ में आपको इसका रिमोट कंट्रोल मिल जाएगा, जिससे आप इसके फैन को और इसके RGB लाइट्स को कंट्रोल कर सकते हैं। ये आगे से भी ट्रांसपेरेंट है और साइड से भी ट्रांसपेरेंट है, जो कि आपके कंप्यूटर में एक बहुत बढ़िया लुक बनाता है। यहाँ आप देख सकते हैं इसमें एक रिमोट कंट्रोल भी मिलता है, जिससे आप इसके फैन को, इसके लाइट को एडजस्ट कर सकते हैं। इस रिमोट की मदद से आप इस कैबिनेट के फैन को कंट्रोल कर सकते हैं, RGB लाइट्स को कंट्रोल कर सकते हैं। साथ ही इसमें बहुत सारे मोड्स दिए हुए हैं, जिसे चेंज करके आप इसके लाइट्स के मोड को भी चेंज कर सकते हैं। इस रिमोट से आप इसके ब्राइटनेस को भी एडजस्ट कर सकते हैं। इस कैबिनेट में जितने फैन लगे हुए हैं सभी फैन के स्पीड को भी कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये एक बजट प्राइस में बहुत ही बढ़िया कैबिनेट है, जो कि जेब्रॉनिक्स की तरफ से आने वाला है, और ये कैबिनेट का प्राइस अराउंड 2980 रुपए के आसपास आएगा। तो ये जो सभी पार्ट्स के डिटेल्स हमने देखे, ये सभी पार्ट्स अंडर 20,000 आने वाले हैं, जो कि आपके बजट प्राइस में होने वाला है, जिसमें आप सारा काम कर सकते हैं। इस कंप्यूटर में आप वीडियो एडिटिंग के लिए एडियूज सॉफ्टवेयर जो आता है, जिसमें आप वीडियोग्राफी करते हैं, वो सॉफ्टवेयर बहुत ही स्मूथ रन करेगा।
साथ ही अगर आप कैमटासिया सॉफ्टवेयर फिल्मोरा यूज करना चाहते हैं तो वो बहुत बढ़िया चलेगा। गेमिंग में अगर आप PUBG यूज करना चाहते हैं, फ्री फायर यूज करना चाहते हैं, GTA 5 खेलना चाहते हैं तो उसके लिए भी ये कंप्यूटर बहुत बढ़िया है। ग्राफिक्स डिजाइनिंग में आप फोटोशॉप, कोरल ड्रॉ या अडोब इलास्ट्रेटर का यूज करना चाहते हैं तो उसके लिए भी ये कंप्यूटर बहुत बढ़िया रहेगा। अगर आप कोडिंग करना चाहते हैं या ऑडियो मिक्सिंग का काम करना चाहते हैं तो उसके लिए भी सिस्टम परफेक्ट होने वाला है। सारा सॉफ्टवेयर बहुत ही स्मूथ रन करेगा और इस कंप्यूटर का परफॉर्मेंस आपको बहुत ही बढ़िया मिलने वाला है। इस कंप्यूटर में जो हम प्रोसेसर यूज कर रहे हैं उस प्रोसेसर में भी ग्राफिक्स इंटेल का मिलता है, साथ में ही हम एक अलग से ग्राफिक्स कार्ड लगा रहे हैं तो ग्राफिक्स बहुत बढ़िया होने वाला है और साथ ही स्पीड बहुत बढ़िया मिलने वाला है, क्योंकि हम इस कंप्यूटर में ग्राफिक्स के साथ साथ SSD का भी यूज कर रहे हैं। अगर आप स्टोरेज करना चाहते हैं तो स्टोरेज के लिए अलग से हार्ड ड्राइव लगा सकते हैं। मैंने इस कंप्यूटर को SSD के साथ बिल्ड किया है ताकि अच्छा स्पीड और परफॉर्मेंस मिल सके। मैंने हर एक प्रोडक्ट का बाय लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। अगर आप इंडिविजुअली कोई प्रोडक्ट परचेस करना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डिटेल दिया हुआ है, वहां से आप परचेस कर सकते हैं। अगर आप ये पूरा सेट बिल्ड किया हुआ परचेस करना चाहते हैं तो इस सिस्टम का परचेस लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप वहां से डायरेक्टली बाय कर सकते हैं। और अगर आप इस कंप्यूटर को हमसे बिल्ड कराना चाहते हैं हमारे ऑफलाइन स्टोर से, तो हमारे ऑफलाइन स्टोर का एड्रेस आपको शो हो रहा है, आप हमें डायरेक्टली कॉल करके भी इंक्वायरी कर सकते हैं, हमारे स्टोर भी विजिट करके ये सिस्टम बिल्ड करा सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपके मन में अभी कोई कंफ्यूजन है, कोई डाउट है, कुछ पूछना चाहते हैं या आपका कोई सजेशन है तो मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू।